ये जी इस वक्त हम इम्प्रेस ब्रिज के करीब खड़े हैं, दरिया सतलुज और बहावलपुर के पास। अब ये देखें थोड़ा सा पानी आया है, ये जो हेड इस्लाम को उन्होंने छोड़ा है, जो गेट उठाया है। अभी इंडिया वाला रेला इसमें दाखिल नहीं हुआ। और देखिए लोग इसमें कुछ इंजॉयमेंट के लिए भी आए हुए हैं, अभी आपको नज़र आ रहे होंगे। और ये देखें और ये ब्रिज है। और ये देखें जी यहाँ पे रेस्क्यू 1112 का कैंप भी बना दिया है, फ्लड रिलीफ कैंप। यहाँ पे जवान भी मौजूद हैं 1112 पे।